السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله عز وجل هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محترم علماء کرام ذمہ داران جماعت و جمعیت منتظمین اجلاس بزرگان ملت برادران اسلام پردہ نشین ماؤں اور بہنوں ابھی آپ نے میرا موضوع سنا دین اسلام کی برتری و حقانیت ادیان باطلہ کے تناظر میں یقیناً دین اسلام سچا پکا اور برحق دین ہے جس کو اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے لیے منتخب کیا پسند کیا ان الدین عند اللہ الاسلام کہ یقیناً اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو قابل قبول دین ہے مذہب ہے وہ اسلام ہے یہ اسلام نہ صرف آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا بلکہ جتنے بھی انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام گزرے ہیں ان تمام انبیاء کا دین دین اسلام ہی تھا وہ تمام مسلمان ہی تھے اسلام کو ماننے والے تھے سورہ بقرہ میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا نقل کی گئی جس میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچوں کو یہ وصیت کرتے ہیں وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بچوں کو یہ نصیحت کی وصیت کی اور یعقوب نے بھی کی یا بنی ان اللہ اصطفی لکم الدین انبیاء نے اپنے بچوں کو یہ وصیت کی کہ اے ہمارے بچوں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین کو منتخب کیا ہے پسند کیا ہے فلا تموتن الا وانتم مسلمون لہٰذا تمہارے لیے ضروری ہے کہ جب تمہارا خاتمہ ہو تو اس حالت میں ہو کہ تم مسلمان رہو اسلام پر عمل کرنے والے رہو اور تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی جو دعوت تھی وہ دعوت بھی ایک ہی دعوت تھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں انبیاء کی دعوت کا تذکرہ فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ کہ تمام انبیاء کا جہاں دین ایک تھا وہاں دعوت بھی ایک تھی وہ دعوت کیا تھی انبیاء کی بنیادی دعوت دعوت کا اہم مرکز یہی تھا کہ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ اور طاغوت سے بچ جاؤ یعنی اللہ کے علاوہ جو بھی لوگ عبادت کے لائق جس کو بنا لیے ہیں چاہے وہ حجر ہو چاہے وہ شجر ہو چاہے وہ بت ہوں چاہے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو وہ ساری کی ساری چیزیں طاغوت ہیں اور انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی دعوت کا مرکز اور محور یہ تھا کہ لوگوں کو الہ واحد کی دعوت دے رہے تھے ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے تھے اور ادیان باطلہ یا وہ باطل طاقتیں باطل معبود جس کو لوگوں نے بنا لیا تھا اس سے منع کرتے تھے اس سے روکتے تھے لیکن انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی شریعتیں مختلف ہوتی تھیں قرآن کریم نے کہا لِكُلٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا
हर नबी उनके उम्मती को अल्लाह ताला ने एक शरीयत दी, एक मिनहाज दिया, एक तरीक़ा दिया, एक रास्ता दिया, एक अहकामात उनको दिए, जो पिछली उम्मतों में जो अहकामात होते थे दूसरे नबी की उम्मत के लिए अहकामात मुख्तलिफ हो सकते थे, लेकिन सारे अंबिया उनका दीन एक था। सही बुखारी की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल अंबिया इख्वतुन लिअल्लात उम्महातुहुम शत्ता व दीनुहुम वाहिद, के सारे के सारे अंबिया भाई तो थे लेकिन उनकी माएँ भी मुख्तलिफ थीं, लेकिन उनका दीन एक ही दीन था कि जो दीन इस्लाम था। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से यह मीसाक लिया कि आखिरी नबी आने वाले हैं, जो इनके सिफात फुला फुला होंगी, तुम उस नबी की तस्दीक करो। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत हो गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबरूस किए गए, तो पिछले सारे अदियानों को मनसूख कर दिया गया, सारे अदियान को मनसूख करार दिया गया। इसीलिए जब हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तौरात का एक नुस्खा लेकर के पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़बनाक होते हैं और हज़रत उमर से फरमाते हैं, लौकाना मूसा हयन लमा वसियहु इल्ला इत्तिबाई, कि अगर आज मूसा भी ज़िंदा होते तो मेरी इत्तबा किए बग़ैर उनकी नजात नामुमकिन थी। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस किया गया तो पिछली सारी शरीयतें मनसूख की गईं और इस्लाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम अंबिया और मुत्तबईन अंबिया के लिए पसंद किया है। मोहतरम हजरात, मैंने इब्तिदा में जो आयत करीमा तिलावत की, सूरह फतह की आयत, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही व कफा बिल्लाहि शहीदा, यह आयत कुरान करीम में तीन मकामात पर है। सूरह फतह में वकफ़ा बिल्लाही शहीदा है और दो मकामात पर वलौ करिहल मुशरिकून आखिरी हिस्से के कुछ अलग अंदाज से यह आयत मौजूद है। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मबऊस किया, आपके बारे में इरशाद फरमाया, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा, वही अल्लाह है जिसने रसूल को हिदायत और दीन हक दे करके नाजिल किया, भेजा, लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, ताकि ये दीन तमाम अदियान पर गालिब आ जाए, वकफ़ा बिल्लाही शहीदा या वलौ करिहल मुशरिकून। मोहतरम हजरात, इस आयत करीमा में हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि हमने नबी को हिदायत दे करके भेजी, अलहुदा कहा। मुफस्सरीन ने इसकी मुख्तलिफ तशरीहात की हैं, इसके मुख्तलिफ ताबीरात बयान की हैं। बाज ने कहा कि हुदा से मतलब अलबयानुल वाज़ेह है, एक वाज़ेह बात को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दे करके भेजा। बाज मुफस्सरीन ने कहा कि इल्मुन नाफ़े इससे मुराद है कि नफ़ा बख्श इल्म अल्लाह ताला ने नबी को दे करके भेजा। और इसकी ये भी ताबीर बयान की गई कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी को हिदायत का रास्ता दे करके भेजा कि जहाँ खैर व शर की तमीज़ होती हो, जहाँ हिदायत व जलालत की तमीज़ होती हो, कि इन जलालतों के रास्ते में हिदायत का रास्ता कौन सा है, इन शर के रास्तों में खैर का रास्ता कौन सा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी को यह तालीम दे करके भेजी, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक, और अल्लाह ताला ने दीन हक दिया है। और इस दीन की यह खसूसियत या इस दीन की यह सिफत यहीं पर शामिल करके बताई कि यह दीन वो दीन है जो बरहक दीन है, हक पर रहने वाला, जो हक है वो दीन अल्लाह ताला ने दिया। लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, कि जो सारे अदियान पर गालिब आ जाए, सारे अदियान पर उसका इजहार हो जाए। ये किस सूरत में है? यहाँ अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम के गलबे की जो बात की है उसकी दो सूरतें हो सकती हैं। एक गलबा दुनियावी एतबार से, अस्करी एतबार से, फौजी एतबार से, ज़मीनी एतबार से है कि जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसलमानों को, इस्लाम के मानने वालों को फतह अता करें, ज़मीन में उन्हें हुकूमत अता करें, उन्हें अल्लाह ताला ताकत व क़ुव्वत से नवाजें। जैसा कि क़ुरून उला
और उसके बाद के अदवार में एक तवील अरसे तक मुसलमान जब तक दीन पर अमल करते रहे, दीन पर आमिल रहे, मुसलमानों का इस ज़मीन पर गलबा रहा, उनकी ताकत व क़ुव्वत रही। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये वादा है कि जब तुम दीन पर अमल करने वाले हो जाओ, दीन पर सच्चे पक्के अमल करने वाले बन जाओ, तो तुम सरबुलंद हो सकते हो, तुम क़ुव्वत वाले हो सकते हो। वअंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन, तुम ही सरबुलंद रहोगे, शर्त यह है कि तुम ईमान वाले हो जाओ। ये जो गलबा है कि अल्लाह ताला क़ुव्वत से नवाजें, ताकत से नवाजें, हुकूमत से नवाजें, ये कभी मुसलमानों को मिलता भी है, कभी नहीं भी मिलता। लेकिन इस्लाम का जो गलबा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी की बेअसत के साथ जोड़ करके बताया है, वो सबसे बड़ा गलबा ये है कि इस्लाम अपने दलाइल के एतबार से, अपने बराहीन के एतबार से, अपनी सच्चाई के एतबार से ये सबसे पक्का दीन है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दीन को सारे अदियान पर गालिब कर दिया और इसका गलबा सारे अदियान पर मुसल्लम है, क्योंकि ये दीन मुकम्मल दीन है, क्योंकि ये दीन अक्ल और फितरत के मुताबिक दीन है और इसमें किसी किस्म का तनाकुज़ नहीं, इस दीन में किसी किस्म का शक नहीं। वलौ कान मिन इंद गैरिल्लाह लवजदू फीह इख्तिलाफन कसीरा, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से उतारा गया दीन है। अगर ये गैरुल्लाह की जानिब से उतारा गया दीन होता, अगर गैरुल्लाह की जानिब से भेजा गया दीन होता, लोग बनाए अपने अकल से, अपने आप से बनाए होते, तो इस दीन में इख्तिलाफ़ को पाते, इस दीन में तनाकुस को पाते, इस दीन की मुख्तलिफ शक्लें होती, यहाँ एक शक्ल होगी, किसी और मुल्क में दूसरी शक्ल होगी, तीसरे मुल्क में कोई और शक्ल होगी, जैसा कि ईसाइत की, जैसा कि यहूदियत की मिसाल है, उनकी जो किताबें हैं यहाँ एक अलग तरीक़े, वहाँ अलग तरीक़े से, वहाँ अलग अहकाम, यहाँ अलग अहकाम, लेकिन दीन इस्लाम जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से उतारा गया दीन है, यह बरहक दीन है, यह बरतर दीन है, इसमें किसी किस्म का शक और तनाकुज़ नहीं है। और इस आयत के टुकड़े में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कहा लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, कि किसी एक दीन पर नहीं बल्कि तमाम अदियान पर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दीन को गालिब करना चाहते हैं, वह अदियान चाहे समावी अदियान हो या कि गैर समावी हो। अदियान समावी से मुराद वो अदियान जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान से नाजिल किया, अम्बिया के दीन मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, या दीगर अम्बिया हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किताबें नाजिल कें, जिनको शरीयतें दीं, लोगों ने उस शरीयत में अपनी तरफ से तहरीफ कर लिया, अपनी तरफ से रद्दो बदल कर लिया, अपनी तरफ से जिसको चाहा इख्तियार किया, जिसको चाहा छोड़ दिया। ये अहले किताब का ये शेवा रहा कि वो किताब में तहरीफ करते थे, अहले किताब में अपने जो रहबान थे, उब्बाद थे, उनकी बातों पर अमल करते थे और वो लोग उनको जो बातें पसंद आती उसको शरीयत बनाते और जो बातें उनको पसंद नहीं आती उसको छोड़ देते थे, उसको तर्क कर देते थे, दीन को मस्क कर दिया, दीन को बदल दिया, दीन में तहरीफ कर दी। इन सारे अदियान पर यह दीन गालिब आने वाला है। और गैर समावी जो दीन हैं, कुफार और मुशरिकीन हैं, बुतपरस्त हैं, बुतपरस्ती कोई आसमानी दीन नहीं है, लोगों ने दीन में तहरीफ करके या फिर अपने आप से इसको बना लिया है, या फिर जदीद दौर में अगर हम देखें इल्हादुल आदिनियत है, ये भी एक दीन की शक्ल इख्तियार की जा रही है कि लोग दीन से बेजार, दीन को तर्क करके इंसानियत उनका दीन है या फिर ह्यूमैनिटी उनका दीन है और उसी को वो अपना सब कुछ मानते हैं, या फिर लिबरलिज्म है, सेकुलरिज्म है, बहुत सारी जदीद जो अदियान हैं जो गैर समावी हैं, इन सारे अदियान पर लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दीन इस्लाम को इन तमाम अदियान पर गालिब करना चाहते हैं। और यह दीन गालिब होने के लिए आया है और दलाइल बराहीन हुज्जत के एतबार से ये तमाम अदियान पर गालिब है, ये मुसल्लमा हकीकत है। मोहतरम हजरात, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दीन को जो गलबा अता किया, इस दीन को बरहक जो बताया, इसको बरतर जो बताया, इसके बहुत सारे दलाइल हैं। यह दीन मुकम्मल दीन है,
दूसरे अदियान मुकम्मल नहीं हैं। किसी दीन में अखलाकी तालीमात हैं, खिदमत खल्क की तालीमात हैं, तो वहाँ इबादात की तालीम नहीं है। किसी दीन में इबादात की तालीम है, वहाँ मुआमलात की, तिजारत की तालीम नहीं है। यानी दीगर जो अदियान हैं आज के दौर में पाए जाते हैं, कोई दीन मुकम्मल नहीं है जो इंसानी ज़िंदगी के तमाम उमूर को मुहित करता हो, तमाम ज़िंदगी के अहकामात उसमें शामिल हैं। ऐसा कोई दीन नहीं है सिवाय दीन इस्लाम के। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में वाज़ह तौर पर इरशाद फरमाया, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये कितना बड़ा इनाम और इकराम है हम पर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम पर यह आयत नाजिल की, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि मैंने तुम्हारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया है। यानी इंसान पैदा होने से लेकर उसकी वफात तक जिन जिन मरहलों से उसको गुज़रना है, जिन जिन मरहलों से वो गुज़र करके आगे बढ़ना है, या उसकी ज़िंदगी में जो जो बातें पेश आती हैं, सारी चीज़ों का हल दीन इस्लाम में मौजूद है, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह में मौजूद है। ये दीन मुकम्मल दीन है, इसमें किसी किस्म का नक्स नहीं, किसी किस्म का आयब नहीं, किसी किस्म की कमी नहीं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दीन को मुकम्मल किया। अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, हज्जतुल वदा के मौके पर यह आयत नाजिल की गई और फरमाया कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को मुकम्मल किया है। मोहतरम हजरात, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को गलबा उस वक्त से अता किया जब मुसलमान कमज़ोरी से निकल कर ताकत में आ रहे थे। मदीने में जाकर के मुसलमानों की एक ताकत बनी, एक क़ुव्वत बनी, और मुसलमान जंगों से और अपनी हुस्न अखलाक से दीन को फैला रहे थे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को गलबा अता किया। जो सूरतुल फतह की मैंने आयत तिलावत की, सूरतुल फतह ये कब नाजिल हुई थी? ये सुलह हुदैबिया से जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना जा रहे थे उस वक्त ये सूरत नाजिल हुई। और सुलह हुदैबिया जिसमें दबकर के पीछे हटकर के सुलह की गई थी, उमरा करने से रोका गया और मुसलमान रुककर वापस जा रहे थे, ऐसे मौके पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, कि हमने आपको वाज़ह फतह अता की है। यानी सुलह को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फतह मुबीन से ताबीर किया। यह इस बात की दलील है कि मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन अन करीब फतह देने वाले हैं, अन करीब सरबलंदी और उनको बुलंदी अता करने वाले हैं, क़ुव्वत अता करने वाले हैं। जब मुसलमान दब करके सुलह कर लिए, सुलह करने के इतने फ़ायदे हुए कि 2 साल के अरसे में दोबारा फिर मुसलमानों की ताकत बनी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मक्के की फतह उनको अता की, खैबर की फतह उन्हें अता की। सुलह हुदैबिया के मौके पर मुसलमानों की जो तादाद थी वो 1400 थी, लेकिन 2 साल के बाद जब मक्के को फतह करने गए उस वक्त उनकी तादाद 10,000 से ज़ायद थी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को ये बरतरी अता की, मुसलमानों को ये कामयाबी अता की। ये इस वजह से थी कि वो लोग दीन इस्लाम पर अमल करने वाले थे। इसी तरीके से ये दीन जो सच्चा दीन है, बरहक दीन है, इसके दलाइल में से एक बड़ी दलील ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ुरान करीम को नाजिल किया, और क़ुरान करीम की सदाकत और क़ुरान करीम का एजाज़ और क़ुरान करीम की जो खसूसियात हैं वो इस बात की दलील हैं कि इस्लाम दीन बरहक है और दीन बरतर है। क़ुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क़ुरान करीम की हिफाज़त के ताल्लुक़ से फ़रमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने इस कुरान करीम को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और कुरान करीम को जब मुशरिकीन सुनते थे और सुनकर उसका मजाक उड़ाते थे, उसका मजाक उड़ा कर कहते थे कि लौ नशाउ लकुलना मिस्ल हाज़ा, ए मोहम्मद तुम क्या बातें बयान कर रहे हो, हम चाहें तो हम भी तुम्हारी जैसी बातें बयान कर सकते हैं। लौ नशाउ लकुलना मिस्ल हाज़ा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारे लोगों को, सारी इंसानियत को ये चैलेंज दे दिया। कुरान करीम में आयत नाजिल की
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اگر سارے انس و جن مل جائیں, جتنے انسان اس دنیا میں آئے ہیں وہ سارے اور سارے جن مل جائیں کہ وہ اس جیسی کوئی قرآن یا اس جیسا کلام وہ لے کر آنا چاہیں, ولو کان بعضهم لبعض ظهيرا, اور وہ ایک دوسرے کے مددگار بھی بن جائیں, پورے مل کر ایک دوسرے کا تعاون کر کے بڑے بڑے ذہن اس میں بیٹھ کر کے سوچنے لگ جائیں. آج کے دور میں جو علم اتنا ترقی کر چکا ہے, سائنس اور ٹیکنالوجی اتنا ترقی کر چکی ہے کہ مسلمان یا انسان اس قدر ترقی کے منازل طے کر رہا ہے, اگر اتنے بڑے بڑے ذہن بھی مل جائیں, بڑے بڑے ذہن مل کر کے بھی اور یہ کوشش کرنے لگ جائیں کہ ہم اس قرآن کے جیسا, اس کلام اللہ کے جیسا کوئی کلام لے کر کے آنا چاہیں, یہ ناممکن بات ہے. قرآن کا یہ چیلنج روز قیامت تک کے لیے ہے, صبح قیامت تک کے لیے ہے کہ کوئی اس چیلنج کو قبول کرے تو وہ بالکل ناکام ہوگا. اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے خود فرما دیا, ایک اور آیت میں یہ بات ارشاد فرمائی, قل فأتوا بعشر سور مثلی, تم اس جیسا کلام تو نہیں لا سکتے لیکن کم از کم 10 سورتیں تو لے کر کے آؤ جو تم یہ دعویٰ کر رہے ہو. لو نشاء لقلنا مثل هذا, ہم بھی ایسا کلام کہہ سکتے ہیں. کہا کہ بعشر سور مثلی, 10 سورتیں ہی لے کر کے آ جاؤ, یا پھر یہ بھی کہا قل فأتوا بسورة مثلی, 10 تو چھوڑو, ایک سورت لے کر کے آؤ, ایک سورت لے کر کے آؤ. وَإِن كُنْتُمْ فِي غَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اگر ہمارے اتارے ہوئے کلام میں تمہیں شک ہے, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, کم از کم ایک سورت لے کر کے آ جاؤ, لیکن یہ ناممکن بات ہے. اللہ رب العالمین نے خود اس کے بعد فرمایا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا, اگر تم ایسا کرو لیکن ناممکن ہے, تم نہیں کر سکتے. اور آج تک اس چیلنج کو کسی نے قبول نہیں کیا, حالانکہ عرب میں بڑے بڑے شعراء موجود تھے, بڑے بڑے اہل اللغہ موجود تھے, لیکن کسی کے بس کی بات نہیں کہ قرآن جیسا کلام پیش کریں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ منزل من اللہ ہے, اللہ رب العالمین کی جانب سے بھیجا گیا کلام ہے, اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام دین حق ہے, دین برحق اور برتر ہے. اسی طریقے سے اسلام جو دین حق ہے, برتر ہے, اس کی ایک دلیل یہ ہے کہ اسلام کے جو عقائد ہیں وہ پاک و صاف ہیں, صاف و شفاف عقائد ہیں. اس میں کسی قسم کی ایسی چیزیں موجود نہیں ہیں کہ جس سے عقیدے کی خرابی نظر آتی ہو. یہود و نصارہ جنہوں نے اللہ رب العالمین کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرا لیا تھا, نصارہ نے کہا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم, نصارہ نے کہا کہ مسیح جو ہیں, عیسیٰ ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. مختلف عقائد انہوں نے رکھے. یہودیوں نے کہا وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم عیسیٰ کو عیسائی, تم نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بتایا, اور یہودی جنہوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بتایا, اللہ نے کہا ذلك قولهم بافواههم, یہ ان کی جھوٹی جھوٹی باتیں ہیں جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, ایمان سے کوئی تعلق نہیں, بلکہ اسلام کی سیدھی یہ تعلیم ہے, صاف یہ تعلیم ہے, اس کا صاف یہ عقیدہ ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اے کافروں, لا اعبد ما تعبدون, میں جن کی لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد, کہ اللہ رب العالمین نے صاف طور پر کہہ دیا کہ تم جس کی عبادت کرتے ہو میں اس کی عبادت نہیں کر سکتا, اور میں جن کی عبادت کر رہا ہوں تم بھی ان کی عبادت نہیں کرتے ہو. تو اسلام یہ صاف دین ہے جس کا عقیدہ پاک ہے, جس کا عقیدہ صاف ہے, اور اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کو اس برحق دین پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے. اور جو اس دین سے منہ موڑ لے, اس دین سے روگردانی کر لے, اس دین کو ترک کر دے, اس دین کو چھوڑ دے, گویا کہ وہ ناکام ہونے والا, نامراد ہونے والا ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ, کہ جو اس دین اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسرے دین پر عمل کرنا چاہے, کسی دوسرے دین کو اپنانا چاہے, فَلَن يُقْبَلَ مِنْ, ہرگز ہرگز اس کے دین کو قبول نہیں کیا جائے گا.
तो इस्लाम पर अमल करना ये कामयाबी की ज़मानत है, और ये दीन इस्लाम पर अमल करना इंसान के फलाह के लिए ज़रूरी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हम पर इनाम किए हैं, इस दीन बरहक को हमारे लिए पसंद किया और हमें इस पर चलने के लिए अल्लाह ताला ने तौफीक भी बख्शी है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जब तक बाकी रखे ईमान और इस्लाम की हालत में रखे और हमारा खातिमा ईमान और इस्लाम पर हो। आमीन। तकब्बल या रब्बल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबी करीम व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।